एक जंगल में एक चालाक लोमड़ी और एक लालची भेड़िया रहते थे। दोनों अक्सर साथ शिकार पर निकलते थे। एक दिन उन्हें रास्ते में एक किसान की मुर्गी मिल गई। भेड़िया बोला, वाह, इसे खाकर मजे करेंगे। लोमड़ी ने कहा, रुको भाई, अगर हम इसे ऐसे ही खा लेंगे तो किसान हमें पकड़ लेगा। हमें चालाकी करनी होगी। भेड़िया भूख से परेशान था। उसने लोमड़ी की बात नहीं मानी और मुर्गी पकड़ने दौड़ पड़ा। किसान ने शोर सुना और डंडा लेकर दौड़ आया। भेड़िया बुरी तरह पिट गया और भाग खड़ा हुआ। लोमड़ी दूर से यह सब देख रही थी। वह हंसते हुए बोली, भाई, सिर्फ ताकत से नहीं, अक्ल से काम लेना चाहिए।